ला ला ला। ये क्या क्या हो गया? मुझे खांसी हो रही है एक्चुअली। तो आपने हमें क्यों नहीं बताया? हमारे पास इसका एक इलाज है। आपके पास इलाज है? हाँ, आपके पास क्या इलाज आया है? देख लेना। अगर आपको अदरक का जूस, देखिए ये है अदरक। दिखाइए, एक अदरक मिनट का, रुकिए। अदरक इस साइड दिखाइए, इधर है मैडम कैमरा। हाँ ठीक है, हाँ, तो अच्छा ये जी। है अदरक अदरक, ओके। और इसका जूस बनाना है। ठीक है, इसका रस निकाल लेंगे। और फिर ये हनी, देखो हनी, ओ, वो डालना है। और फिर काली मिर्च, उसमें काली मिर्च मिला लें। हाँ। ठीक और फिर वो कुछ पेस्ट बन जाएगा। ठीक और है। फिर उसे धीरे धीरे चम्मच से खा जाइए। और जब आपको थोड़ा सा ठीक ही होने वाला होगा, थोड़ी सी लौंग खा लेना। लौंग से थोड़ा ओके, सा हाँ, आराम भी उससे आराम मिलता है। मिलता है, उससे आराम मिलता है। ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच निर्मिता जी, आपने हमें बहुत अच्छी चीज़ बताई है। और दोस्तों, आप बिल्कुल परेशान मत होइए, केवल ठंडी चीज़ों से दूर रहिए। हाँ, आइसक्रीम, और जंक दही, फूड, इन चीज़ों से अब दूर जंक रहिए। फूड भी। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जंक फूड से भी दूर रहिए। सिंपल है, आप इसको यूज़ करके देखिएगा। मैं करीब 15-20 दिन से खांसी से परेशान था, और कल ही मैंने इसको रात को लिया, और लगभग जो है 90% तक जो है खांसी में आराम है। तो कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है। लगता है अब मुझे खुद के पापा के लिए मिक्सचर बनाना पड़ेगा। ओके।